ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ୱେଲକମ୍ ପିଲାମାନେ। ତ ଆଜି ଆମେ ନବମ ଶ୍ରେଣୀ ଇଂରାଜୀ ବହିର ଥାର୍ଡ଼ ପଏଣ୍ଟଟା ପଢ଼ିବାକୁ ଯାଉଛି, ଦ ନୋବଲ୍ ନେଚର। ତ ଏହି ପଏମ୍ଟି ବହୁତ କ୍ଷୁଦ୍ରତମ ଗୋଟିଏ ପଏମ୍ ଅଟେ, କିନ୍ତୁ ତା'ର ମିନିଂଟା ବହୁତ କଥା କହିଯାଇଛି। ଏଠାରେ ଆମେ ପଢ଼ିଲେ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିପାରିବା ଏବଂ ଏହା ଆମ ଜୀବନରେ ମଧ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହୋଇପାରିବ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ପଏମ୍ଟିଏ, ତ ନିହାତି ଭାବରେ ସମସ୍ତେ ଆଜି ଏହି କ୍ଲାସ୍ରେ ବୁଝିବା ଏବଂ ମୁଁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ବୁଝାଇବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି। ତ ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ନୋବଲ୍ ନେଚର୍, ପ୍ରଥମେ ତ ଆମେ ଜାଣିଯିବା ଯେ ଏହି ପଏମ୍ର ଯେଉଁ ପଏମ୍ର ତା ମିନିଂଟା କ'ଣ ନା, ନୋବଲ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ନା କ'ଣ ପିଲେ, ନୋବଲ୍ ମାନେ ହେଉଛି ମହତ। ନୋବଲ୍ର ମାନେ କ'ଣ ପିଲେ ନା ମହତ ପିଲାମାନେ, ଏବଂ ନେଚର୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗୁଣ। ତ ଆମେ ନେଚର୍ର ଅର୍ଥ ପ୍ରକୃତି ମଧ୍ୟ ବି ଜାଣିଛେ, କିନ୍ତୁ ଏଠାରେ ଗୁଣ ବିଷୟରେ କୁହାଯାଇଛି। ତ ଦ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ର ମିନିଂ କ'ଣ ହେଲା ବୋଲେ ନା ମହତ୍ ଗୁଣ। ତ ଏହି କବିତାର ସାର କଥାଟା ହେଉଛି କ'ଣ ନା ମହତ୍ ଗୁଣ। ତ ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ଏଠାରେ କହିଛି ନା କ'ଣ, ୱି ଲଭ୍ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଥିଙ୍ଗସ୍ ଏରାଉଣ୍ଡ ଅସ୍। ଅର୍ଥ କ'ଣ ନା, ଆମ ଚତୁଃପାର୍ଶ୍ୱରେ ଥିବା ସୁନ୍ଦର ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକୁ ଆମେ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କରୁ। ଏଇଟା ଠିକ୍ କଥା, ସମସ୍ତେ ସୁନ୍ଦର ଜିନିଷକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି। ଦ ହିଲ୍ସ ଦ ଟ୍ରିଜ୍ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ ଅସ୍, ପର୍ବତ ଗୁଡ଼ିକ ବୃକ୍ଷ ଗୁଡ଼ିକ ଆମକୁ ଆକର୍ଷିତ କରେ। ଗୁଡ଼ ଆଣ୍ଡ ନୋବଲ୍ ପର୍ସନ୍ ଅଲ୍ସୋ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଅସ୍। ସେହିପରି ଭାବରେ ଗୁଡ଼ ଅଥବା ନୋବଲ୍ ଉତ୍ତମ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ, ଭଲ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ଆମକୁ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ କରନ୍ତି, ଆମ ଉପରେ ଛାପ ଛାଡ଼ି ଯାଆନ୍ତି। ଆମେ ଉତ୍ତମ ଭଲ ବ୍ୟବହାରକାରୀ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଲେ ଆକର୍ଷିତ ହେଉଥାଉ, ସେମାନଙ୍କ ପରି ବନିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା ମଧ୍ୟ କରିଥାଉ। ଅଲ୍ ନୋବଲ୍ ଥିଙ୍ଗସ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ଅସ୍। ସଂସାରରେ ଯେତେ ବି ନୋବଲ୍ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି, ସେହି ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ, ସେହି ମହତ୍ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ, ସେହି ଭଦ୍ର ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ ଆମକୁ ସବୁରେ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ କରେ। ଅର୍ଥାତ୍ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସର ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଆମକୁ ପ୍ରଭାବିତ କରେ। ଇନ୍ ଦିସ୍ କଣ୍ଟେଷ୍ଟ ଲେଟ୍ସ ରିଡ୍ ଦ ପୋଏମ୍ ଦ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ ଗିଭେନ୍ ବିଲୋ। ଏଠାରେ ଆମେ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ କବିତାରେ ବୁଝିପାରିବା ଯେ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ର ଅର୍ଥ କବି ଏଠାରେ କ'ଣ କହିଯାଇଛନ୍ତି। ତ ଆମେ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ କବିତା ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା ଆଗରୁ, ଏହି ପୋଏମ୍ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଆଗରୁ, ଆମେ ପ୍ରଥମେ କବିଙ୍କ ବିଷୟରେ ଟିକିଏ ଦେଖିଦେବା ପିଲାମାନେ। ତ ଏଠାରେ ସବୁ ଜିନିଷ ବୁଝିବା ଆମର ଏତେ ଜରୁରୀ ନାହିଁ, ଆମେ ମୁଖ୍ୟ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଖିନେବା। ତ ପିଲେ, ଏହି ଦ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ ପୋଏମ୍ର ପୋଏଟ୍ ହେଉଛନ୍ତି ବେନ୍ ଜନ୍ସନ୍। କିଏ ପିଲେ ନା ବେନ୍ ଜନ୍ସନ୍। 1572ରେ ସେ ଜନ୍ମଲାଭ କରିଥିଲେ, ତାଙ୍କର ବାର୍ଥ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ 1637ରେ ତାଙ୍କର ଡାଏଟ୍ ହୋଇଥିଲା ବା ଦେହାନ୍ତ ହୋଇଥିଲା। ୱାଜ୍ ଆନ୍ ଇଂଲିଶ ପୋଏଟ୍, ସେ ଜଣେ ଇଂଲିଶ ପୋଏଟ୍ ଥିଲେ, ଅର୍ଥାତ୍ ସେ ଇଂଲଣ୍ଡରୁ ଥିଲେ ଏବଂ ସେ। ତ ଏଠାରେ ଦ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ ବିଷୟରେ କ'ଣ କହିଛନ୍ତି ନା, ଦ ନୋବଲ୍ ନେଚର୍ ମିନ୍ସ ହି ଟକ୍ସ ଏବାଉଟ୍ ଦ କ୍ୱାଲିଟିଜ୍ ଅଫ୍ ଦ ଦ୍ୟାଟ୍ ମେକ୍ ଏ ମ୍ୟାନ୍ ନୋବଲ୍। କେଉଁ କେଉଁ କ୍ୱାଲିଟି, କେଉଁ କେଉଁ ଗୁଣ ଗୁଡ଼ିକ ଥିଲେ ଗୋଟିଏ ମ୍ୟାନ୍କୁ, ଗୋଟିଏ ମଣିଷକୁ ନୋବଲ୍ ବା ନୋବଲ୍ କରିବାରେ ସକ୍ଷମ ହୋଇଥାଏ। ତ କେଉଁ ଗୁଣ ଗୁଡ଼ିକ ରଖିଲେ ଆମେ ନୋବଲ୍ ହୋଇପାରିବା। ହି କମ୍ପେୟାର୍ସ ମ୍ୟାନ୍ ଟୁ ଷ୍ଟଡି ଓକ୍ ଆଣ୍ଡ ଟୁ ଏ, ଏଇଟା ଟିକେ ଇରାଇଜ୍ କରିଦେବା ପିଲେ। ତ କ'ଣ ହେଇଛି ନା, ଦେଖ,
He compares man to sturdy oak and to a delicate lily in support of his views. तो से कौन ना ये कंपेयर कर चाहते कंपेयर माने कौन रे पिले जने को सहित कंपेयर कर चाहते ताको कंपेयर अर्थ कौन आ बैठे ता सहित समकक्ष कर चाहते कंपेयर मैन टू ए स्टडी ओक स्टडी ओक अर्थात शक्त ओक गच्छ सहित कंपेयर कर चाहते एंड टू एक डेलिकेट लिली डेलिकेट लिली अर्थात क्षुद्रतम गोटे लिली फूल कई फूल जानी थी तो यार से पोखरी रे फुटुवा कई विषय कही ना तो जोटा लैंड लिली विषय कही जहाँकि स्थल भाग में फुटी था इन सपोर्ट ऑफ हिज व्यूज से निज दृश्यपटर देखिकी मनीष को दुई प्रकार जिनिष जपरिक गोटे है स्टडी ओक आ गोटे है डेलिकेट लिली सहित तुलना कर कंपेयर कर ठीक अच्छे तो आम कवि विषय जापर पोएट विषय जापर तो ये आम पोएम को बुझापी चेष्टा करवा पे तो देख इठारे आम प्रथम पोएम को देखा तापर तार भावार्थ बुझा तार मीनिंग को बुझा को चेष्टा करवा फर्स्ट लाइन रे कौन कही इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री इन बक डथ मेक मैन बेटर बी और स्टैंडिंग लॉन्ग एंड ओक 300 इयर्स टू फॉल ए लॉग एट लास्ट ड्राई बाल एंड सियर तो एतिकी कविता पोएम रो प्रथम फेज रे से कहते ओक ट्री विषय रे ओक एक प्रकार गछ जहाँ कि इंडिया रे मते मिलता है फॉरेन रे मते मिलता है तांको साइट रो तांको देशर गोटे गछ को से तुलना करछन्ति मनुष्य सहित कंपेयर करछन्ति तो एठारे कोन कहछन्ति देखो प्ले इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री एहा गोटिए कोन ना गच्छ परी बढ़ी न थाए इन बक डोथ मेक मैन बेटर बी अर्थात इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री इन बक डथ डथ रो मीनिंग देख पे तो जो डथटा लिखाई तो डथ रो माने होची आगर डथ लिखा होता एवं डच हो जाए डच डीओ एस एवं जो डच लिखुचे आगर डथ लिखा होता तो इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री इन बक डथ मेक मैन बेटर बी आम जदि वृक्ष परी डेंगा हो जा बृहत हो जा बड़ हो जाए से ही मनीष को आम बेटर कहीपर ना बेटर बा उत्तम आम भल भद्र मनीष कहीपर ना और स्टैंडिंग लॉन्ग एंड ओक 300 ईयर तो से जो ओक गछ कथा कहते से गछटा केते वर्ष बंचे पिले 300 ईयर 300 वर्ष पर्यंत बंची थाए टू फॉल ए लॉग एट लास्ट तो फॉल माने कण पड़ जा लॉग माने कण काठगंडी एट लास्ट परिशेष रे से 300 वर्ष बंची सारिला परे दिने एमिति समय आसे से गोटे काठगंडी होई पड़ जाए ड्राए ड्राए माने कौन ना सुखिला बाल्ड माने कौन बोले थुंटा हो जाटा जार कौन जो वृक्षर कौन पत्र न थाए गछटा शुष्क हो जाए तर मरी जाए था तो बाल्ड कह जाए देह गोटे मात्र पत्र न सियर माने कौन ना पूरा शुष्क हो जाए तो जिते समय बंचला 300 वर्ष बंचला से ही वृक्षटी परिशेष कौन होता है ता गोटे सुखिला काठगंडी परी पड़ी जाए तो से मनीष को यह सहित कंपेयर करके मनीष डेंगा हो गले कि बड़ हो गले कि वर्ष वर्ष धरी बंचिले से महान हो जाए ना तो महान किपर हम ताोटे फेज रे से वर्णना कर बुझी बुझाक आम चेष्टा करवा पे।
तो नेक्स्ट से कौन कही ना लिली फ्लावर रो कथा से कही तो यह कौन कही ए लिली ऑफ ए डे इज फेरियर फार इन मे देख पिलाए लिली जो फूल कथा मुझे तो ए लिली ऑफ ए डे गोटे दिन लिली लिली अर्थात से गोटे फूल ए लिली ऑफ ए डे इज फेरियर फार इन मे मे अर्थात मे मासरे तो से मे मासरे फेरियर अर्थात बहुत सुंदर देखा जाए थाए इन फेरियर फार इन मे बहुत सुंदर देखा जाए थाए ऑल्दो इट फॉल एंड डाए दैट नाइट से जो दिन फूल फुटी थाए से ही दिन राति ही से फॉल एंड डाए डाए अर्थात कौन से पड़ी जाए थाए एवं मरी जाए थाए इट वाज द प्लांट ऑफ फ्लावर ऑफ लाइट इट वाज द प्लांट एंड फ्लावर ऑफ लाइट तो यही जो गछटा अच्छे प्लांट मैंने कौन बोले गच फ्लावर मैंने कौन ना फूल तो इट वाज द प्लांट एंड फ्लावर ऑफ लाइट लाइट मैंने आलोक कहानी बोले तो यहाँ लाइट मैंने कहु तार खुशी फूल लाइट मैंने सौंदर्य फूल तो से विषय कह गए देख पे इंग्राजी कौन हुए ना गोटे वार्ड अनेक प्रकार मीनिंग बाहरी थाए ता सेंटेंस हिसाब से आम तार मीनिंग बुझाक चेष्टा करवा उचित इट वाज द प्लांट एंड फ्लावर ऑफ लाइट ये जो फूल अच्छी लिली फूलटा ता लाइट फूल खुशी फूल इन स्मॉल प्रोपोर्शंस विथ जस्ट ब्यूटी सी तो आम कौन कर पिलाए तो आम तार केवल सुंदरता को ही देखि थाउ एवं से गोटे दिन फुटिले आम को तार सुंदरता देखाई थाए तो यार कौन कही कवि एंड इन शॉर्ट मेजर्स लाइफ मे परफेक्ट बी एवं से कही अल्प समय बंचिले क्षुद्र समय जीवन मध्य परफेक्ट बा संपूर्ण हो पारे तो यही कवितार यही पोएम्र भावार्थ होची पिलाए मनीष विराट हाँपाई बड़ हाँपाई केवल चेष्टा कले हेबो नाही से ओक गछ पर बहुत दिन समय बंचिले मध्य हेबनी से महान बनी जीव नाही जदि ताको महान हेबा को अछि ताले से अल्प समय मध्य लिली फूल जीपर गोटे दिन फूल हेले मध्य से सब आड़े लव बांटी थाए समस्त को आकर्षित करें समस्त को निजर करें मनीष को मध्य सेपरी हेबा को पड़ो सो कविठार कही जे मनीष मध्य अल्प समय बंची समाज सेवा करवा उचित लोकंर मंगलपाई कार्य करवा उचित जारद्वारा कि समस्ते भल पाइबे अर्थात से नोबल नेचर हो पार बा उत्तम व्यक्ति हो पार ठीक अच्छे ना आशा करछि समस्ते बुझिपार पिला माने तो वीडियोटा जदि भल लगी थाए समस्ते चैनल को टिके सब्सक्राइब कर देबे एवं सांग मानक सहित शेयर करने को भूलिबेनी एवं छोटिया लाइक टी मध्य करदेवे तो पुणी देखा हबा अन्य एक वीडियो रे नेक्स्ट मु क्वेश्चन आंसर वीडियो आने को जाऊँ तो धन्यवाद पिला माने देखी थिबारो ए वीडियो टी को जय जगन्नाथ वंदे उत्कल जननी।